चिड़िया के 4 बच्चे। एक पेड़ पर एक चिड़िया अपने 4 बच्चों के साथ रहती थी। जब बच्चे बड़े हुए तो वे उड़ना सीखने लगे। एक दिन माँ ने कहा, दुनिया घूम कर आओ, लेकिन घर लौटना न भूलना। चारों बच्चे अलग अलग दिशाओं में उड़ गए। एक पूरब की ओर गया, दूसरा पश्चिम की ओर, तीसरा उत्तर की ओर और चौथा दक्षिण की ओर। वे नए नए स्थान देखते रहे और बहुत खुश हुए। शाम को सब घर लौट आए। उन्होंने माँ को सारी बातें बताईं और कहा, माँ, हमने पूरी दुनिया देखी, पर हमारा घर सबसे प्यारा है।